आ जाओ, आपको दिखाते हैं बिरथी वाटरफॉल। वाटरफॉल उत्तराखंड के अंदर बहुत ही ज़्यादा सुंदर और अल्टीमेट नज़ारे यहाँ पर। आप जब आएंगे कुमाऊं, क्या कहते हैं अपने जहाँ से हम कोसानी प्लेस से, कोसानी के जब आप क्या ये रखिए है भूल गया मुंशियारी। हाँ मैं भूल जाता हूँ थोड़ा मिस्टेक है। मुंशियारी की तरफ जब आप जाते हो तो रास्ते में यहाँ पे अपना बिरथी वाटरफॉल बहुत ही अल्टीमेट है और पारस भाई और हम यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं। तो आप भी विजिट करें और यहाँ का सिर्फ 20 रुपये चार्ज है। आइए वाटरफॉल के नज़ारे लीजिए।